ورضوان من الله اكبر اس کا ترجمہ ہے رضوان کا معنی ہے عربی میں عربی بہت گہری زبان ہے اللہ کی طرف سے ملنے والی تھوڑی سی رضا مندی بھی یہ ترجمہ ہے رضوان من الله اللہ کی جانب سے ملنے والی تھوڑی سی رضا مندی بھی اکبر بڑی ہے اس سے بڑی ہے وہاں نہیں بولا گیا ہے اس لیے نہیں بولا گیا جو بھی بولو سب سے بڑی بولا اللہ اکبر بول دینا کیوں اس سے بڑا ہی نہیں بولنے کیوں اللہ کہہ رہا جتنے بھی سب سے بڑا ہے بولنے کیا ضرورت اکبر دنیا سے مافیا سے دولت سے بڑے سے جنت سے بھی بڑی چیز ہے تو وہ رضامند یہاں حاصل کرنا بہت بڑی چیز ورضوان من اللہ اسی لیے مولانا عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے میں ایک بار ہاں سنا ہوں بلا واسطہ سنا ہوں یہ دین کا کام کرنا اصل نہیں ہے صرف دین کا کام کیے چلے لگائے بیان کیے وہ کیے یہ کیے جماعت بنائے اجتماع کے یہ اثر نہیں ہے بہترین نقطے کی بات ہے ایسا کرنا جس سے اللہ راضی ہو جائے وہ ہے کر دیا اللہ وہ نہیں دیکھتے کس کے لیے کیا اللہ کی رضا مندی ایسا کام کرنا جس سے اللہ راضی ہو جائے یہ ہے کام کام ایسا کرو جس سے کام تو ہوتا ہوا نظر آتا ہے لیکن کام بنتا بھی ہے اس سے بہت سے لوگ جماعت میں نکلتے بھی ہیں لیکن اس سے اللہ راضی نہیں ہوتا وہ کیسا راضی نہیں ہوتا اللہ تعالی فاسق سے بھی دین کا کام لیتے ہیں صحیح البخاری کی روایت ہے ان اللہ یغیظ على الدین بالرجل الفاسق کام کرنے سے وہ نیک ہو گیا نہیں اللہ کی رضا مندی کے لیے حاصل کیا تو نیک ہوگا ورنہ اس سے کام تو بنے گا دین کا کام بہت بنے گا لیکن وہ دیندار نہیں بنے گا حدیث میں آتا ہے نا کچھ جہنمی لوگ جنت میں رہنے والے لوگ جس کے بیان سن کر عمل کر کے جنت میں گئے وہ لوگ آ کر دیکھیں گے ہم کو جو راہ راست پر آیا وہ جنت میں جس کی بات سن کر ہم آئے جنت میں وہ کہا ہے جہنم میں نہیں کہ یہ کیسا تم لوگوں کی بات سن کر ہی ہم عمل کر کے جنت میں آئے تم کیسے کہتے کہ ہم بولتے تو تھے لیکن بولنا ہی بولنا تھا کوئی ہمارا مقصد نہیں تھا اللہ کی رضا مندی مقصد نہیں ہے جو بھی کام ہو اللہ کی رضا مندی مقصد ہو اللہ راضی ہو جائے بس اس سے بڑھ کر اپنا کوئی چیز نہیں میں جیسے پہلے کہا جنت سے بھی بڑی اس لیے کہ جنت بھی اللہ کی رضا مندی کا مظہر ہے جہنم اللہ کے غضب کا مظہر ہے بس اتنا ہی اللہ راضی ہو جائے تو اللہ مل گیا جیسے ہمارا کام ہے کرنے کا اللہ سے کیا مانگنا اللہ سے اللہ ہی کو مانگو اللہ سے اللہ ہی کو مانگو جیسے محمود آیات کا قصہ ہے ایک بار سفر میں جا رہا تھا بادشاہ محمود بہت سے لوگ تھے آیات کے ساتھ تھا بہت سے اشرفیوں کی تیری ساتھ رکھا تھا محمود نے آمدن نیچے گرا دکھنے گیا تو جتنے سپاہی تھے سب اترے پیسے جمع کیے گرائے آیات نہیں اترے اشرفیوں کی تیری نیچے گرا رہا نہیں ہوتا آخر میں جا کر محمود نے پوچھا تم کیوں نہیں اترے بادشاہ پیسے گم ہوئے تو کوئی بات نہیں آپ گم ہو گئے یا آپ چاہیے اللہ چاہیے اللہ کی دشمنی چاہیے اللہ جس سے خوش ہوتے ہیں قرآن میں آتا ہے کہ وَإِن تَشْكُرُوا اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو یا اللہ لکم اللہ راضی ہوں گے اللہ کا شکر کا مطلب ہے کہ آج آ رہا
सबसे बड़ी चीज क्या है? दो चीजें बहुत बड़ी हैं, अल्लाह करे कि मुझे और आपको समझ में आ जाए। वो समझ में आ रहा है, वो मिल गए तो दुनिया भी मिलेगी, दुनिया भी बनेगी। हम दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए नहीं आए। चूहा जिंदगी गुजारता है, बिल्ली जिंदगी गुजारती है, घोड़ा जिंदगी गुजारता है, पैदा होता है, खाता है, पीता है, मर जाता है। चूहा भी जिंदगी गुजारता, सारे हैवान जिंदगी गुजारते। हमारे घर में चूहा है ना, कितने ही बार मारने की कोशिश करें फिर आता रहता है, क्या मत तक आता ही रहेगा। वो चूहा समझता है कि मेरा घर है, हम भी समझते हैं, मतलब उसको रहना है, हमको रहना है, उसे भी जाना है, हम भी जाना है, उसकी जान हम लेते हैं, हमारी जान अटा रहता है मेरा। तो दुनिया गुजारने के लिए नहीं है, सारे जान जिंदगी गुजारते, हम जिंदगी बनाने के लिए आए। बनाना अलग है, जिंदगी गुजारना अलग है, जिंदगी बनाने के लिए हम। इसलिए सबसे बड़ी चीज ये अल्लाह की रजामंदी। दूसरी चीज है, सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ी के मतलब उससे बढ़कर कोई चीज दुनिया में ना आकर के काम आ जाएगी। वो रहे तो दुनिया भी बनेगी, आकर भी बनेगी। पहली बात तो अल्लाह की रजामंदी है, अल्लाह राजी है, सबसे बड़ा अहदा है। इसलिए हजरत साहब इकराम रज़ियल्लाहु अन्हु अजमईन के लिए अल्लाह ने कहा कि रज़ियल्लाहु अन्हु, हम भी सहाबी के लिए रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, किसी बुजुर्ग का नाम लेते हैं कि रहमतुल्लाह अलैह बोलते हैं, कद्दस अल्लाह सिद्दहु अलअज़ीम बोलते हैं, नव्वर अल्लाह बरकतहु बोलते हैं। सहाबी का नाम लेते हैं क्या बोलते हैं, अल्लाह ने खुद कह दिया रज़ियल्लाहु अन्हु, अल्लाह उसे राजी हो गए, उससे बढ़कर क्या करेंगे। तो पहली चीज है रजामंदी, दूसरी चीज है ईमान। ईमान जब बनेगा तो ईमान की वजह से तीन चीजें पैदा होंगी, यानी ईमान असल नहीं है, बुनियादी चीजें दिखने वाली चीज नहीं है, ईमान दिखने वाली चीज नहीं, लेकिन ईमान बनेगा तो तीन बातें पैदा होंगी जिसकी वजह से आदमी सही रास्ते पर आए। ईमान के बगैर वो नहीं बनेगा। बीज के बगैर दरख्त बनाओ उगा सकते हैं, आपके दरख्त बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, बीज को अलग, बीज को लेकर मिट्टी में छुपा देंगे, हाँ दबाई नहीं, क्या होगा आपका दरख्त बनेगा, वरना नहीं बनेगा। वैसे ही तीन बातें पैदा होती हैं जिससे आदमी सही काम हमेशा कर सकता है, उन तीनों बातों की बुनियाद ईमान है। अल्लाह करे कि समझ में आ जाए। क्या तीन बातें? सबसे पहली बात अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर पैदा। खौफ एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से आदमी गुनाहों से बचता है, वहां भी खौफ हो तो गुनाहों से बचता है, खौफ गुनाहों से बचाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ पर दुआ सिखाई, दुआ करो अल्लाह इन्नी अस्अलुका मखाफतन, या अल्लाह हम आपसे ऐसा खौफ मांगते हैं जो खौफ, खौफ का असर क्या है, खौफ का हादसा क्या है, गुनाहों से बचाता है। तहजुज़नी अम मासी, जो मखाफत मुझे तमाम नाम लेने से बचा दे, ऐसा खौफ, मामूली खौफ नहीं, इतना खौफ हो आदमी क्या हो जाए, गुनाहों से बच जाए। वह अम्मा मन खा मकाम रबी वाला हर नफसानी का हवा। शरीयत चाहती है कि हर आदमी, हुकूमत क्या करती है लोगों को गलतियों से बचाने के लिए, पुलिस रखती है, पुलिस को रिश्वत लेती है, सियासत नहीं बात कर, ये गहरी बात से हमारा मुल्क जो बिगड़ रहा है, चोरी हो रही है, डाका हो रहा है, पुलिस की वजह से न होता अच्छा बच जाए। तो शरीर चाहती है हर आदमी का दिल ही क्या बन जाए, पुलिस बन जाए। दिल पुलिस बन गए तो गलत काम करेगा,
हिंदी क्या बन जाए, जब भी गलत काम की तरफ ख्याल आता है दिल क्या करे उसको रोके, कब रोकेगा जबकि दिल में क्या हो अल्लाह का खौफ। तो ईमान की वजह से खौफ पैदा होता है, हासिल होता है। ईमान जितना बढ़ेगा उतना खौफ पैदा होगा, यकीनन यकीनन कोई शक नहीं। तो एक बात ईमान की वजह से खौफ मिलता है, खौफ की बुनियाद पर आदमी तमाम गुनाहों से बचता है। अगर कभी कभी गुनाह हो जाए तो फौरन क्या कर ले, तौबा कर ले। देखा ऐसा हो ही नहीं सकता दुनिया में सिवाय मुकद्दस नुकूस के अंबिया किराम के, जिससे कोई गुनाह कभी छोटा भी सरदी ना हो, ऐसा नहीं होता। लेकिन यह होगा अगर हो जाए तो चूंकि उसकी वजह से उसकी जिंदगी बर्बाद होती है, आखिर बर्बाद होती है, गफलत से गलती हो गई, फौरन तौबा कर ले। ये बहुत क्या होगा, जैसे एक आदमी गलती से जहर पी लिया क्या करेगा, एक दिन जाना ही था अभी चले जाएंगे, करेंगे क्या, जहर को उतारने की पूरी पूरी कोशिश करेगा, इसलिए कि जिंदगी खत्म कर देता है। वही से गलती से कोई गुनाह हो जाए, गफलत से गुनाह हो जाए, अगर खौफ है तो उस पर इसरार नहीं करेगा बल्कि क्या करेगा, फौरन तौबा करेगा, तौबा करके सही रास्ते पर आएगा। यह है खौफ। तो ईमान की वजह से शुरू से बोल रहा हूं दो बातें हैं जो बहुत बड़ी हैं, उससे बढ़कर कोई चीज ना दुनिया में ना आखिरत में, जन्नत से भी बड़ी चीज। ये एक बात अल्लाह की रजा बननी, दूसरा ईमान। ईमान की वजह से तीन बातें हासिल होती हैं, एक खौफ, दूसरा अल्लाह से उम्मीद लगाना, मायूस नहीं होना। अल्लाह कहता है या इबाद लजीन असरफ, या इबाद लजीन असरफ अला अनफुसहिम, गुनाह करने वालों से अल्लाह कहता है लोगों ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, नेक लोगों से नहीं बोल रहा है, किससे, गुनाह करने वालों को बोलकर, ये वो लोग जो ये मेरे वो बंदे जो गुनाह करते हैं मेरी रहमत से मायूस ना हो, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नहु यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअन, कितना भी गुनाह हो सबको माफ करने के लिए तैयार हूं। कोई आदमी गलत रास्ते पर चले जाता है वो तौबा करने का, अल्लाह ताला के गलत रास्ते पर जाने वाला तौबा करके लौट कर आने की अल्लाह की इतनी ख्वाहिश होती है जैसे कि माँ दूसरा बच्चे को मिलने की ख्वाहिश। तौबा का माना ही क्या है, तौबा का माना वापस आना, सीधे रास्ते से इधर उधर पटक गए फिर कहाँ वापस आना, अल्लाह की तरफ वापस आना, ये रुजू का माना है तौबा। अल्लाह को इतनी खुश होता है, हदीस में आता है कितना खुश होता है, अरे अल्लाह को इंतजार रहता है अपने गुनाहगार बंदे के बारे में, अल्लाह को ऐसा इंतजार रहता है वापस आने का जैसे गुमशुदा बच्चे को वापस होने का इंतजार किसे रहता है, माँ को रहता है। तो बच्चा गुम हो गया ठीक चला गया, उसे माँ की फिक्र नहीं, माँ तो किसकी फिक्र होती है, पर बच्चे की फिक्र होती है, माँ को बच्चे के जुदाई में जितना दर्द होता है बच्चे को नहीं होता। हमारा खाते माँ से कुछ हिस्सा कट जाए, जो हिस्सा कट गया उसे दर्द नहीं होता, हमको दर्द होता है, जो हिस्सा कट गया उसे तो कोई दर्द नहीं, हमसे जुदा हो गया हमारा है, हमसे जुदा हो गया बाबा बहुत दर्द होता है, वैसे अल्लाह तबारक व तआला दर्द होता है। अल्लाह का बंदे ही, अल्लाह के गुलाम ही, अल्लाह के ममलूक ही, अल्लाह के मखलूक ही, अल्लाह हमारा माबूद है, हम चले जाए जुदा, अल्लाह तआला जो है कितनी तकलीफ होती है, इतनी तकलीफ होती है उसे वापस आने का ऐसा इंतजार जैसे गुमशुदा बच्चे को माँ का इंतजार रहता है। क्या ये उम्मीद, अल्लाह से उम्मीद बांधना, मायूस नहीं होना चाहिए। शैतान गुनाह कराता है, नहीं कराता वाली चीजें बड़ी आसानी से मायूस करा देता है,
तुम ना समझा को अल्लाह माफ करता क्या, तुम ना समझा को अल्लाह माफ करता है। तुम्हें कभी माफी चाहते ही माफी चाहते क्या फायदा, गुस्सा लगेगा तो उतने में माफी चाहे फिर वो काम करना नहीं, फिर क्या करना, ऐसे मायूस कर देते। मायूसी कुफ्र की अलावा है। وَلَا يَخْرَجُ مِنْ رَأْسِ اللَّهِ مِنْ رَوْعَةِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ, काफिर लोग ही मायूस होंगे, सही लोग मायूस नहीं। तमाम बुजुर्ग दोस्तों और ईमान से तीन बातें होती है, ये अल्लाह का खौफ, इतना खौफ 24 घंटा उसके दिल में जो भी गलत किया जाए वो खौफ उसको क्या कर बचा, खौफ के अलावा कोई चीज नहीं बचा सकता। अलानिया में भी, तन्हाई में भी, रात के अंधेरे में भी, अगर गुनाहों से बचाने वाली कोई चीज है तो क्या बचाएगा, खौफ ही बचाएगा, जो खौफ ईमान की वजह से पैदा। दूसरी चीज है अल्लाह से उम्मीद बांधना, तीसरी चीज है अल्लाह से मोहब्बत करना, अल्लाह से मोहब्बत, जितना ईमान बढ़ेगा उतनी मोहब्बत बढ़ेगी, जितनी मोहब्बत बढ़ेगी उतने अल्लाह की इताअत करेगा, फरमा बरदार करेगा। कुरान में है वल्लज़ीना आमनू, जो लोग ईमान लाते हैं ना, सही माने में ईमान रखने वाले, अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह के बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाले होंगे, कौन लोग ईमान, मालूम ईमान वैसे पैदा क्या पैदा होती है, अल्लाह से मोहब्बत पैदा होती है, अल्लाह से ऐसी मोहब्बत करना और जिनसे मोहब्बत नहीं करना, अल्लाह के अलावा जिससे भी मोहब्बत करो सब छोड़ कर चले जाए, सब मुर्दा, अल्लाह हय है, कयूम है। फारसी शहर है इश बाबुर्दा नफाशत फायदा, इश बाबुर्दा मुर्दा करना चले जाएगा, उससे इश्क जो है फायदा नहीं रहेगी, दुनिया ही तो मोहब्बत खत्म हो जाती है, अगर रह भी तो मर जाता है तो मोहब्बत खत्म हो जाती है, क्या फायदा, उससे मोहब्बत करो जिसकी मोहब्बत जो जो जिंदा रहने वाला है, जो हमारी मोहब्बत करने से हमसे भी मोहब्बत करता है, हम मोहब्बत करेंगे अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। कुरान के अंदर 5-6 आयत नहीं जिसने अल्लाह ने बताया कि मैं किससे मोहब्बत करता हूं, दोनों किस्म के आयत हैं, जिन किन से अल्लाह मोहब्बत नहीं करता वो भी है, जिन किन से अल्लाह मोहब्बत करता वो भी है, मैं सिर्फ वो बोलता हूं जिससे मोहब्बत करता, यह हो गया तो खत्म हो जाता, ठीक है ना, उसको इन अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, इन अल्लाह युहिब्बुत तवाबीन, इन अल्लाह युहिब्बुल मुतातहिरीन, इन अल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, अल्लाह यहिबुल मुतवक्किलीन, 5 आयत मेरे जहन में और भी है, आयत मेरे जहन में नहीं है। पहली क्या है, मुहसिनीन, काम को अच्छा कर, उमदा कर, काम करना कर काफी नहीं, ऐसा करना उमदा कर, हमें घर बनाने जैसा जाए बनाने के क्या उमदे से उमदा बना, जब घर उमदा से उमदा बनाते ही नेक का भी क्या करो बहुत उमदा करो, वाहसिनू रस बना नहीं उमदा से उमदा बना नहीं, जो टाइलर से क्या बोलेंगे 10 शब्द बोलेंगे, पैसा रहना पैसा नहीं रहना पैसा नहीं रहना पैसा नहीं रहना बोलते नहीं, ये कपड़ा देखो जुब्बा से बोल रहा जुब्बा ही में चला ज्यादा है सबसे भी, मेरे एक क्या था जुम्मे में शरायत ज्यादा है शर्त में शरायत क्यों है, ऐसा होगा ऐसा होगा यहाँ यह रखना वो रखना, मेरा हर चीज दुनिया का हैरान जो उमदा बनाना चाहता है, कोई भी ऐसा नहीं कि देश जाए बन जाए, नहीं खाना उमदा होना रोटी उमदा होना नेक का भी का होना चाहिए, नेक का होना नहीं ऐसा होना उमदा होना, उमदा करने वाला तो अल्लाह का पसंद करते, अल्लाह जी के कुछ तवाबी
अल्लाह ताला तौबा बिन का माना है अरबी में बार बार तौबा करना, एक बार गलती हुई तौबा करना, फिर गलती हुई तौबा करना, फिर गलती हुई तौबा करना, जब भी गलती हो फौरन क्या करे तौबा। जैसे जुर्मी का मैंने कहा कि अल्लाह ताला बेहद इंतजार रहता है, मेरा बंदा मुझे छोड़कर चला गया, कब आएगा उसे इंतजार रहता है, हमको कोई परेशानी नहीं होती। इन अल्लाह यहिबुल मुत्तहिरीन, दिल को पाक रखने वाले, जाहिर पाकी भी हो दिल की पाकी भी हो, दिल की पाकी असल है, जाहिर पाकी भी जरूरी है, दिल की पाकी भी जरूरी है, दोनों होने चाहिए। वजू में दुआ करते हैं ना, अल्लाह बजाना मिलन नवाबी बजाना मिलन मुद्दत तकी, या अल्लाह मुझे बना दे पाक लोग, पाक तो होकर आ गया ना फिर क्या मदद है, वजू कर ले तो क्या हो गया, पाक फिर क्या मदद आएगी, वो माना नहीं है। जाहिर पाकी तो मैं कर गया हूं, दिल को पाक कर वो तो मैं नहीं कर सकता, बजार की मुद्दत रखी ये वजाहती मिनल मुत्तकी तकवा करने वालों से, वजाहती मिनल मुतवक्किली अल्लाह का तवक्कुल रखने वाले, कौन तवक्कुल जो उम्मीद रखते वही तवक्कुल रखे। तो तीन बातें हैं, एक खौफ पैदा होता है और उम्मीद होती है अल्लाह से और अल्लाह से मोहब्बत होती है, तो ये तीन चीजें ईमान से बनते हैं, ईमान से तीन चीजें बनती हैं। पैसे से तमाम काम बनता है, पैसा कैसा बनता है, घर बैठे बैठे पैसा बनेगा, बीज से दर्द होता है, बीज कैसा बनता है। ईमान से तीनों बातें होती हैं, ठीक है, ईमान कैसे बनेगा, ईमान बनेगा ईमान की मेहनत से। मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, उनका मकोला है, अल्लाह के रास्ते में दीन को लेकर इतना फिरो इतना करो, तुम्हारे दिल से सबसे प्यार से प्यारी चीजें भी तुम्हारे दिल से निकल जाए, अल्लाह तुम्हारे दिल का है। तो दीन की मेहनत जितनी होगी, दीन की मेहनत वही करेगा जिससे दीन की फिक्र होगी। तो दीन की मेहनत से, ईमान की मेहनत से ईमान बनेगा, दीन की मेहनत से दीन बनेगा। जो भी मेहनत हो, हमारी मेहनत है, मोमी मेहनत है, दावल तकी की मेहनत, ईमान की मेहनत से क्या ईमान बनेगा, ईमान से वक्त दीन मिलेंगे, लेकिन ईमान बनेगा किसका, ईमान की मेहनत से। ईमान होगा तो हक सही हो। कादर जी ने फरमाया, तुम ऐसा करो, इतना फिरो कि तुम प्यार से प्यारी चीज भी तुम्हारे दिल से निकल जाए, अल्लाह आ जाए, अल्लाह की मोहब्बत आ जाए। जब अल्लाह की मोहब्बत आएगी, अल्लाह के हुक्मों से मोहब्बत आएगी। ये गुरु की बात बताई हजरत किया नहीं, अल्लाह से मोहब्बत आएगी तो अल्लाह के हुक्मों से मोहब्बत, अल्लाह के बंदों से मोहब्बत, नमाज से मोहब्बत, सदके से मोहब्बत, जिक्र से मोहब्बत, कुरान तिलावत से मोहब्बत, नेक काम से मोहब्बत, दीन से मोहब्बत, दीन की मेहनत से मोहब्बत आएगी और बंदों के साथ मोहब्बत आए। तो हम हमारे लिए क्या करना है, अल्लाह की दीन की मेहनत करके दो बातें आती हैं, एक दीन की मेहनत करने से उसके अंदर ईमान बढ़ता है, अल्लाह से मोहब्बत होती है, और अल्लाह के बंदों से मोहब्बत होती है, अल्लाह के हुक्मों से मोहब्बत होती है, अल्लाह के बंदों से मोहब्बत होती है। अल्लाह के बंदों की मोहब्बत से क्या करना है, और लोगों के साथ हमें दो काम करने हैं, याद रखना है, सिर्फ हमें बन गए, दूसरों को कोई एतबार नहीं किए, हुकूक का एतबार नहीं किए, ये दीन नहीं है। दीन के नाम से एक नाटक है, दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाना, दूसरों का हक अदा करना, दीन नाम है हुदूद और हुकूक का, पूरा होता ही। तो दूसरों के साथ क्या करना है, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान, और रखने याद रखना है, माता बुजुर्ग दोस्त अल्लाह मुझे भी डॉक्टर फीक दे, इंसाफ का मामला करना है, एहसान का मामला करना है,
अल्लाह हुक्म देता है हर खुद भी आज पड़ी जाती है दूसरे खुद भी अल्लाह तक इसलिए दीन का खुलासा है वो बंदों के साथ इंसाफ करे एहसान करे इंसाफ वाजिब है एहसान मुस्तहब है इंसाफ हमारे एहसान क्या इंसाफ क्या है जो चीजें तुम अपने लिए चाहते हो वही दूसरों के लिए भी चाहो उसके लिए अलग हमारे अगर तुम अगर काम करने वाले हैं तो अजमान से क्या चाहेंगे वही तुम भी चाहो हम अगर जरूरत करो आखिर पर भी महात्मा ठीक बोली नफसी जो तुम्हारे नफ्स के लिए चाहते हो वही तुम भी दूसरों के लिए चाहो इंसाफ का बनता हो बराबर का बनता किसी दुकान में जाकर नहीं थे तो क्या चाहते हैं बराबर बनो तुम अगर दूसरों से कभी क्या करो बराबर दो कोई चीज लेते हैं तो चाहते हैं कि मिलावट ना हो तुम भी जब उपलब्ध होते तो क्या करो मिलावट ना हो